अगर तुमने ये जिंजर कैंडी बना के खा ली ना तो तुम्हें सर्दी जुकाम बुखार नहीं हो सकता, क्योंकि भाई धरती पे ऐसा कोई इंसान है ही नहीं जिसको सर्दी जुकाम बुखार ना हो। तो अदरक को धो लेना, छील लेना, फिर इस तरीके से मिक्सी में पेस्ट बना लेना। गुड़ को अच्छे से फोड़ लेना और काली मिर्च ले लेना। काली मिर्च के साथ साथ काला नमक और थोड़ी सी हल्दी ले लेना। कढ़ाई में अदरक को डाल के 10 मिनट भूनना, फिर उसमें गुड़ डालना। जब ये बहुत अच्छे से पक जाए, सारा गुड़ मेल्ट हो जाए, तो आपको एक कटोरी में पानी लेना है। उसमें टेस्ट करके देखना है कि ये बन गया है कि नहीं। अगर बन गया होगा तो वो आराम से पानी में से आपके हाथों में आ जाएगा। ये तो टेस्ट करना आपको आता होगा। बहुत अच्छे से पका के बटर पेपर पर थोड़ा थोड़ा रख के, या तो आप टॉफ़ी के साइज का बना सकते हो, जो भी आपका मन करे, इस तरीके से रख के देखो। मैंने तो इस तरीके से छोटी छोटी गोलियां बना ली। ये वाला डब्बा मैंने अपने लिए भर लिया, ये वाला अपने हस्बैंड के लिए। तो ट्राई ज़रूर करना।